student, hope you all are fine. Today we study the lesson number 10, cleanliness and health. What is surrounding? Do you know what is the surrounding? Everything around us, like schools, garden, roads, playground, houses, plants, animals, is part of our surrounding. The air, water, soil around us is also part of our surrounding. Unclean surrounding. What is mean by the unclean surrounding? Any kind of waste that we throw away is a garbage. Our surrounding become a dirty when we throw the garbage on the roadside, playgrounds, into lakes, ponds and rivers. See here the picture. There is the road, river. We throw the garbage in the river, roadsides. So what make our surrounding unclean? क्या हमारी सराउंडिंग को खराब बनाता है? जो हम कचरा रोड्स पे, प्लेग्राउंड में, रिवर्स लेक्स में फेंकते हैं, वो हमारी सराउंडिंग को क्या बनाता है? खराब बनाता है. The garbage thrown around us spread germs, make air dirty. Garbage thrown into air, ponds, lakes make the water unfit and unfit for the drink. जो हम गेबेज या कचरा फेंकते हैं उससे क्या फैलता है? हवा में जर्म्स फैलते हैं. पानी में कचरा डालने से क्या होता है? पानी खराब हो जाता है हमारे पीने के लिए. Breathing dirty air and drinking dirty water can make us fall ill. अगर हमारी हवा खराब हो जाती है और पीने का पानी खराब हो जाए तो हम क्या हो जाते हैं? Fall ill, बीमार हो जाते हैं. So we should keep our surrounding clean. Keeping our surrounding clean. So what should we do to keep our surrounding clean and what should we don't do to keep our surrounding clean? हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अपने आसपास को साफ सुथरा रखने के लिए? We should not litter parks, schools and roadside. हमें parks को खराब नहीं करना चाहिए, उसमें कचरा नहीं फैलाना चाहिए. Do not spit on the roads or wall. हमें walls पे, roads के ऊपर थूकना नहीं चाहिए. Don't write on the walls. हमें दीवारों पे लिखना नहीं चाहिए. Now what should we do to keep our surrounding clean? Throw the waste into the dustbin, keep the dustbin cover. कचरा हमेशा dustbin में फेंकना चाहिए और उसको cover करना चाहिए. Use the paper or the cloth bag instead of plastic bags. हमें कपड़े की थैलियाँ use करनी चाहिए, plastic की थैलियाँ use नहीं करनी चाहिए. Grow more plants to keep the air clean and make our surrounding beautiful. हमें पेड़ पौधे उगाने चाहिए अपनी आसपास की सराउंडिंग को खूबसूरत रखने के लिए और क्लीन रखने के लिए. How should dispose of waste? Some people throw the garbage outside their homes and on the street. This is not a right things to do. कुछ लोग है ना कचरा अपने घर के बाहर रोड पे फेंक देते हैं, ये अच्छी बात नहीं है. We should throw a rubbish in the bins and give away the rubbish to the garbage collector. हमें कचरा अपने डस्टबिन में ही डालना चाहिए और उस कचरे को कचरे वाले, कचरा कलेक्ट करने वाले को देना चाहिए. Even when we are in school or outside in park, shopping malls or other places, we should look for the dustbin to throw the waste matter. हमें स्कूल्स में, पार्क्स में, शॉपिंग मॉल्स में, कहीं पे भी कचरा डस्टबिन में फेंकना चाहिए. इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमूव द गैबेज फ्रॉम अवर होम्स एंड सराउंडिंग रेगुलरली. हमें कचरा अपने घर से, आसपास से रोज रिमूव करना चाहिए.
Most houses collect waste in dustbin, which is then taken away by the garbage collector. In our homes, we should have a separate dustbin for dry and wet waste. हमें कचरे को, सूखा कचरा और गीला कचरा, उसको अलग अलग सेपरेट डस्टबिन में, अलग अलग डस्टबिन में फेंकना चाहिए. इन द सिटीज बिग कंटेनर आर कीप्ड इन द नेबरहुड फॉर कलेक्शन ऑफ गैबेज. दीज कंटेनर आर एम्पाइड आउट रेगुलर. हम बहुत बड़े शहरों में रोज कचरे वाले कचरा लेने आते हैं. सो वी शुड नॉट अलो गैबेज टू कलेक्ट इन अ ड्रम. फ्लाइज एंड मॉस्किटो ब्रीड्स ऑन द गैबेज ड्रम एंड कॉज अ मैनी डिजीज. हमें कचरा यहाँ वहाँ फेंकना नहीं चाहिए. इससे क्या होता है, मॉस्किटोज और फ्लाइज उस पे बैठते हैं, जो क्या करते हैं, डिजीज फैलाते हैं, बीमारी फैलाते हैं. स्टेइंग हेल्दी. टू कीप अवर सेल्फ स्टे हेल्दी, व्हाट शुड वी डू. हमें अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए क्या करना चाहिए. ड्रिंक एटलीस्ट 8 to 10 ग्लास ऑफ क्लीन वाटर एवरी डे. हमें 8 से 10 ग्लासेस पानी रोज पीनी चाहिए. स्लीप फॉर एटलीस्ट 8 to 9 आवर्स एवरी डे. हमें 8 से 9 घंटे रोज सोना चाहिए. एक्सरसाइज रेगुलरली, आपको रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए. प्ले गेम्स और स्पोर्ट्स रेगुलरली, हमें रोज खेलना चाहिए या स्पोर्ट्स करनी चाहिए. सो मैनी काइंड ऑफ एक्सरसाइज विच कीप अस हेल्दी. बहुत सारी एक्सरसाइज हैं जिससे हम हेल्दी रह सकते हैं, लाइक स्किपिंग, रनिंग, योगा, स्विमिंग. दीज एक्सरसाइज मेक अस हेल्दी. टू कीप अवर सराउंडिंग क्लीन एंड टेक केयर ऑफ अवर हेल्थ विल हेल्प अस लिव गुड एंड हेल्दी. हमें अपनी सराउंडिंग को साफ सुथरा रखना चाहिए, अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए. ये हमें एक अच्छी जिंदगी जीने में मदद करती है. सो कीप अवर सराउंडिंग क्लीन एंड मेक योर सेल्फ हेल्दी. थैंक यू.